हेलो एवरीवन, स्वागत है मेरी और एक नया ब्लॉग पे। गुड मॉर्निंग आप सभी को। आज संडे है और मेरी तरफ से आप सभी को हैप्पी संडे। आज बारिश दे रहा है, वेदर कूल है। आज कल रात से बारिश दे रहा है और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है बारिश को देख के। मुझे बारिश बहुत पसंद है। रेन इज़ लाइक ए ब्लेसिंग आफ्टर एन एक्सट्रीम हीट। लेकिन एक बुरी खबर है, बहुत गर्म हुआ था कल परसों और अचानक से बारिश आ गया, ठंडा हो गया, तो मेरा पूरा तबीयत ख़राब, इसलिए मेडिसिन ले रही हूँ। और मेरा गला भी बहुत ख़राब हो रहा है, बुखार हो रहा है, गला भी ख़राब हो रहा है। बारिश दे रहा है आज बहुत। धूप देने से भी प्रॉब्लम है, बारिश देने से भी प्रॉब्लम है। क्या होगा? हमारा कॉलोनी में सभी का तबीयत ख़राब हो रहा है। ये सुमन का भी तबीयत ख़राब, गला बांध के रखा है। और कॉलोनी में वो बाकी लोग का भी तबीयत ख़राब हो रहा है। ये सुमन चादर में ये फूल लगा रहा है, दही बांट रहा है। नहीं, क्या बोलता है मुझे नहीं पता। मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये है lo tati jala kam nga suma bo yo dok kap kabla do adam tan lai ngo dok kai kin suka हो गया। दिखाओ कितना हुआ है। 2 हुआ है। अभी ये सब करना बाकी है। पहले ये थ्रेड को, ये सूता को पहले ऐसे लगा देता है, उसका बाद ये वाला यहाँ पे ऐसे लगा देता है। ये ऊपर का भी हो गया। दूसरा कलर लगाएगा क्या? क्या क्या कलर लगाओगे? इसलिए दोनों दिखा। ओके, मतलब ये अलग अलग कलर लगाएगा। यहाँ पे ब्लैक, वाइट एंड गोल्डन। अच्छा लगेगा। नया कपड़ा है सुमन का। ये अच्छा ब्लू कलर मुझे अच्छा लगता है, गर्मी में पहनने के लिए अच्छा लगेगा। ये कपड़ा भी अच्छा है। और यहाँ पे पूरी छाया क्या खा रही हो? बिस्कुट। खाओ अच्छी तरह खाओ। वेरी गुड गर्ल। और यहाँ में रुका हुआ है। बारिश कब रुकेगा बोल के वो रुका हुआ है, क्योंकि उसको अभी बाजार जाना है। संडे मार्केट है ना। रुक रहा है वो, बारिश कब रुकेगा बोल। और यहाँ पे भी देखिए इतना अच्छा लग रहा है बारिश को देख के। ये मौसम की बारिश, ये बारिश का पानी, ये पानी की बूंदे तुझे ही तो ढूंढे, ये मिलने की ख्वाहिश, ये ख्वाहिश पुरानी। एंड गाइस प्लीज़ इग्नोर माय कौवा वॉइस। ऐसे आज बारिश दे रहा है, मन भी अच्छा है, इसलिए गाने का मन किया। ऑल्दो आई कांट सिंग। एंड हमारे घर में आज कुछ भी सब्जियां नहीं है, बाज़ार भी नहीं जा पा रहा है बारिश की वजह से। इसलिए हमारे रेंट ओनर की गार्डन से मैं सब्जियां तोड़ रही हूँ। ये लेसेरा भाजी करके खाएंगे, एकदम प्योर ऑर्गेनिक लेसेरा, खाने में बहुत मज़ा लगेगा। ये तो बहुत अच्छा है इन कंपैरिजन टू द वेजिटेबल्स इजीली अवेलेबल इन द मार्केट नाउअडेज। और दोस्तों थोड़ा देर पहले बारिश रुक गया है और यहाँ में भी बाज़ार करके आ गया और अभी वो खाना पका रहा है। वैसे तो हमेशा संडे को मैं ही पकाती हूँ, लेकिन मेरा तबीयत की वजह से आज मैं नहीं पका पा रही हूँ। और ये लोकल मछली लाया है, उसका बाद ये कास्कोल का सब्ज़ी बना रहा है यहाँ में। और अभी मैं गर्म पानी में ये नमक थोड़ा दे के पाव को भिगोऊंगी, क्योंकि ऐसे करने से थोड़ा आराम मिलता है। फीवर जो थोड़ा कम होता है मेरा, इसलिए अभी ऐसे गर्म पानी में अपना पाँव डुबा रही हूँ और ऐसे थोड़ी देर के लिए ऐसे रख दूँगी। और आज की मेरी वीडियो यहीं पे मैं समाप्त करती हूँ।
क्योंकि ज़्यादा नहीं बना पा रही हूँ तबीयत की वजह से। और मैं तो पूरा स्वेटर पहन के बैठी हूँ और यहाँ पे मोजा भी लगाया है। एंड गाइस, अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।